there, and Ramesh Raja, and with so much significance. You could almost sense it in both camps. But the good news from we expect a little bit of turn in this track. Playing him in the playing 11. फाइनली अंपायर्स का बड़ा फैसला पाकिस्तान के हक में। और अगर आप पाकिस्तानी फैन हैं तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पे आपने फ़ख्र ज़मान के लिए कम से कम 5000 लाइक्स लाजमी कंप्लीट कर देने, यानी मिनिमम 5000 लाइक्स तो होने चाहिए यहाँ पे फ़ख्र ज़मान के लिए। फ़ख्र ज़मान ने अकेले पूरा मैच ही पलट डाला है। यानी पूरी दुनिया कह रही थी पाकिस्तानी टीम फाइट करेगी, लड़ेगी, कहाँ लड़ सकती है, कहाँ फाइट कर सकती है, कहाँ कोशिश कर सकती है, क्योंकि इतना बड़ा टारगेट चेस करना इम्पॉसिबल है। देखिए ये पॉसिबल है ही नहीं। 400 रन का टारगेट चेस करना, अगर आपकी टीम में फ़ख्र ज़मान ना होता और इमाम पर्ची होता तो इमाम पर्ची ने पहले 3 ओवरों में मैच हरा देना था। इस फ़ख्र ज़मान ने 11 छक्के, जब बारिश खत्म हुई है तो अभी तक 11 छक्के ये बंदा लगा चुका है। और अगर इसको शायद मौका मिल जाता तो ये अकेला 250-300 मार देता। यानी इसको अगर बीच में ना रोका जाता, बार बार बारिश की वजह से, पहले बारिश आई तो पाकिस्तान 10 रन से जीत गया था, फिर दोबारा बारिश खत्म हो गई और अंपायर्स ने कहा कि अब ये मैच जो है ना वो तकरीबन 19 ओवर्स का होगा और पाकिस्तान को तकरीबन 190 रन चाहिए। सो उस टाइम पे जब बारिश रुकी और मुकाबला शुरू हुआ तो फ़ख्र ज़मान ने 2 छक्के लगा दिए, 1 छक्का बाबर आजम ने लगा दिए। दोबारा पाकिस्तान 20 रन आगे था, दोबारा बारिश आ गई। अब जब दोबारा बारिश आई है और फ़ख्र ज़मान और बाबर आजम ने अच्छी बैटिंग की है सूदी के खिलाफ, जहाँ 3 छक्के लगाए 1 ओवर में। सो पाकिस्तान नेट रन रेट के लिहाज से और रिक्वायर्ड रन रेट के लिहाज से आगे था। सो पाकिस्तान 20 रन से आगे था उस टाइम पे। और ओवरऑल इस टूर्नामेंट में अगर पाकिस्तानी टीम को सेमीफाइनल में पहुंचना था तो ये मुकाबला पाकिस्तानी टीम को जीतना था। ये मुकाबला जीते बगैर पाकिस्तानी टीम सेमीफाइनल में नहीं पहुंच सकती थी, ये सबको पता है। सो पाकिस्तान के हक में ये फैसला आया और ये फैसला पहले अगर आ जाता, देखिए ग्राउंड बहुत ज़्यादा गीला था, पहले भी गेम शुरू नहीं होनी चाहिए थी। सब कह रहे थे कि अंपायर ने गलती की है शुरू होके। सो अब फाइनली पाकिस्तानी टीम को ये मुकाबला 20 रन से जीता है। पाकिस्तान के अब 8 पॉइंट्स हो चुके हैं। पाकिस्तानी टीम सेमीफाइनल के लिए क्वालीफाई कर सकती है और इंशाल्लाह करेगी। थैंक्स फॉर कोई इबरतनाक शिकस्त देकर ही पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल में पहुंच सकती है, वरना वर्ल्ड कप से भी बाहर हो सकती थी। लेकिन आज फ़ख्र ज़मान ने 106 रन की एक शानदार इनिंग्स खेलकर न सिर्फ शहीनों को सेमीफाइनल में पहुंचाया बल्कि वर्ल्ड कप का एक बड़ा रिकॉर्ड भी तोड़ा है, जिसके बाद तमाम लेजेंड खिलाड़ियों ने भी फ़ख्र ज़मान की तारीफों के पुल बांध दिए कि पाकिस्तान वो टीम है जो भारतीय मीडिया कह रहा था कि ये वर्ल्ड कप से बाहर हो चुकी है, लेकिन अब ये सेमीफाइनल ज़रूर खेलेगी। इसमें